अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए मैं बहुत ही बड़ी अपडेट लेके आ रहा हूँ। जियो ने अपने जो सारे प्लान हैं उस पर 20% एक्स्ट्रा लेने का ऐलान कर दिया है, जो कि 1 दिसंबर से शुरू होगा। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, तो आप पहले ही 1 दिसंबर से पहले पहले ही रिचार्ज डाल के रख सकते हैं, जिससे आपका काफ़ी पैसा जो है वो बच सकता है। क्योंकि जो इसका 129 का प्लान था वो अब 155 पर होगा, 149 का प्लान 179 को होगा, 199 जो अक्सर हम 1.5 GB वाला प्लान डालते थे वो 239 पर आएगा, और जो 249 था वो 299 पर चला जाएगा। तो इसी तरह ये जो सारे प्लान हैं इनमें 20% का इजाफा हो चुका है। ये अप्लाई हो जाएगा 1 दिसंबर से। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन जो रहेगा कि आप पहले ही 1 साल के लिए रिचार्ज डाल के रखिए, या मिनिमम 3-4 महीने का प्लान एक साथ ले लें, ताकि आपका बहुत सारा पैसा बच जाए। बाकी वसलाम। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों और रिलेटिव्स के साथ। बाकी वसलाम।